तो दोस्तों आज जानेंगे दिल्ली वाराणसी बुलेट ट्रेन के बारे में, यानी कि 350 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलने वाले हाई स्पीड ट्रेन के बारे में, जो कि देश की राजधानी दिल्ली से शुरू होकर देश की धार्मिक राजधानी वाराणसी तक जाएगी। इस रूट की कुल लंबाई 830 किलोमीटर है, जो कि दिल्ली से शुरू होकर जेवर एयरपोर्ट, मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, साउथ कन्नौज, लखनऊ, रायबरेली, प्रयागराज और न्यू बदायूं होते हुए वाराणसी में खत्म होगा, जिसकी कुल लागत 1,71,000 करोड़ रुपए होने वाली है। इस प्रोजेक्ट के डिटेल वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इंडिया के ग्रोथ के रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर शेयर करें।